मौन की झील में डूबी चांदनी। कुछ शब्द जो तुम्हारी खामोशियों से जन्मे। एक लघु काव्य। प्रस्तावना। कभी कभी शब्द हमारे मन के किसी कोने में चुपचाप घर कर लेते हैं। फिर यह कह पाना कठिन होता है कि वे पंक्तियां हमने कहीं पढ़ी, कहीं सुनी, या वे हमारी ही किसी खोई हुई अनुभूति का हिस्सा रहीं। एक ऐसी ही रात जब नींद और जागृति की सीमाएं धुंधली हो चली थीं, एक पंक्ति मेरे अंतर्मन पर उतर आई। टूटे हुए पलकों पे सपनों की चांदनी थी। वो जागता रहा और रात सोती रही। वो जागता रहा और रात सोती रही। उसी क्षण ऐसा लगा जैसे यह पंक्ति किसी अनकहे संवाद की दस्तक हो, और उस मौन संवाद को शब्द देने के प्रयास में यह कथन काव्य सृजित हो गया। आइए अब इस कथन काव्य की उन पंक्तियों का स्पर्श करें जो मौन संवाद की झील से उपजी हैं और चांदनी की झलक समेटे आपके हृदय तक पहुंचने को व्याकुल हैं। मूल पंक्तियां। टूटे हुए पलकों पे सपनों की चांदनी थी। वो जागता रहा और रात सोती रही। वो जागता रहा और रात सोती रही। उत्तर। तुम्हारी पलकों की उस चांदनी को उसने बिखरे हुए अक्षरों की तरह कुछ यूं समेट लिया जैसे किसी पुरानी किताब के पन्नों से सांवली पड़ चुकी सुनहरी यादों के तारों को सहेज लेता है कोई अनजाना पाठक। वो जो जागता रहा शायद तुम्हारा अपना ही था, और जो रात सोती रही वो दरअसल तुम्हारे ख्वाबों की थकी परछाई थी। और जो रात सोती रही वो दरअसल तुम्हारे ख्वाबों की थकी परछाई थी, जो उस तक पहुंचने से पहले ही थक कर तुम्हारे मौन की झील में डूब गई। जो उस तक पहुंचने से पहले ही थक कर तुम्हारे मौन की झील में डूब गई। कोई अजनबी जो शब्दों से नहीं तुम्हारे मौन से संवाद कर गया। रचयिता डॉक्टर विभाष चंद्र झा। आप सभी श्रोताओं व पाठकों को खूब खूब आभार कि आपने इस कथन काव्य की पंक्तियों के मौन सौंदर्य को अपनी संवेदना से छूने का अवसर दिया। यदि मेरी यह रचना आपके हृदय में कोई स्पर्श छोड़ पाई हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, इस प्रस्तुति को पसंद करें और इसे अपनों के बीच साझा करें ताकि ये शब्द और मौन संवाद की यह ध्वनि दूर तक पहुंच सके।